अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू नाज़रीन, मैं थोड़ा मेज़बान फयाज़ गोहर बड़ी प्यारी वीडियो लैके आया। देखो अज जानवरों को लूंगी किस तरह पाई दी है। देखो देखो फिकर दी लूंग ऐसे घुमना ला रहे ने, जानवर खा रहे ने। वेख लो शाह जी पत्थर पत्थर ही लायो। माशाअल्लाह वेख लो, बस मसवाका ही लाइया जिन्होंने। बस दरख्तों का नुकसान भी ना हो पीर जी। हाँ नाज़रीन वेख सकते कितनी प्यारियां बकरियां। पीर जी लुंगी लाओ हाँ जरा। तुसी भी आज रही है भाजी। देखो कितना प्यारा समा है। थोड़ी बन रही भाजी, वीडियो बन रही थोड़ी। माशाअल्लाह साढ़े बड़े प्यार वाले दोस्त साढ़े भाई ने, बकरियां का बड़ा शौक इन्होंने। शेरियां ते शेरियां बल्लियां ते तेलियां बल्लियां ते छीणियां बल्लियां, जिन्ने भी गुजरात के रंग ने सारे इकट्ठे हुए ने। सारियां नामीनेट बकरियां। ते फिर जी माड़ी बकरी उन्हें कुट भी बड़ी पैंदी। कई बिच बकरियां जड़ियां ना बड़ियां भड़ाल होंदियां ने। वेखो ना तुसीं ये बकरी बड़ी लड़ाकियां बकरियां। नाज़रीन शौक करो गुजराती बकरियां का। दोस्त कहते हैं अक्सर जनाब को नवियां बकरियां विखाते सानू। यार मैं तो थोड़ी मुहब्बत वास्ते आउंदा ही रहना, लेकिन जेड़े मेरे दोस्त मेरा चैनल फर्स्ट टाइम वेख रहे हैं, गोश्त मास्टर, बड़ा मेहरबानी गोश्त मास्टर चैनल नू सबसक्राइब कर लो। कोई पैसे नहीं लगते किसी किस्म के। लाइक शेयर भी ज़रूर करो ते बैल ते क्लिक करके ते आल ते जनाब क्लिक कर छड़ो मेहरबानी, ताकि हर किस्म की आने वाली नवी इन्फॉर्मेशन तुहाडे तक पहुँचती रहे। देख लो कितना वड्डा जड़ है, माशाअल्लाह जी। देखो हूँ मैं कोशिश करा सारिया बकरियां कवर करा, ताकि तुम ये ना आखो जनाब गौर साहब एको ही झुंड बार बार विखाई जाते। ओ वेखो हम पिछे थोड़े आए ने बकरियां। वेखो सारिया बकरियां ने। एक 150-200 का जड़ बंदे आते ना गुजरात बकरियां कौन जनाब। वेखो जनाब बहुत प्यारियां बकरियां, संडे लिहाज नाल वध ने बकरियां। अल्लाह पाक की जात ने हर चीज़ नू सोहना बनाया और बेमकसद नहीं बनाया। हर इलाके का अपना रंग है भाव वड्यो। जे यूरोपां च जाइए तो चिट्टी चमड़ी बड़ी है, उत्थे गोरे बंदे मशहूर ने। अफ्रीका च जाइए तो स्याह काले ने। इस तरह ही भाई जे एशिया च आइए तो गंदमी रंग ने बहुत ज़्यादा। इस तरह बकरियां का भी हिसाब है। हर इलाका हर पिंड हर जू का अपना पानी का तसीर है, मिट्टी का तसीर है। उस लिहाज नाल भाजी बकरियां के भी उंज दे ही रंग ने।
ਹੁਣ ਗੁਜਰਾਤ ਦੀਆਂ ਬੱਕਰੀਆਂ 3-4 ਰੰਗ ਕੱਢਦੀਆਂ ਨੇ। ਸ਼ੇਰਾ ਬੱਲਾ ਤੇ ਬੜਾ ਸ਼ਹਿਨशाह रंग है ना, एक शेरा रंग है बल्ला का, जिदा मत्था चिट्टा हो तो दूसरा फिर मतलब है हीरा शेरा, जिदा मत्था चिट्टा ना हो। छीणियाँ बल्लियाँ तो अज रंग है छीणा, तेला शेरा भी बोलते हैं। वेखो वेखो माशाल्लाह प्यारियां बकरियां, लोहियां तेलियां बुसियां सारे रंग गुजरात च पाए जाते हैं माशाल्लाह। वेखो नाज़रीन, वीडियो चंगी लगे कमेंट्स करे जे और सब्सक्राइब ज़रूर करो बराए मेहरबानी। बड़ियां प्यारियां बकरियां माशाल्लाह। दोस्तों ये अपने मेज़बान फयाज गौर नूं अपनी दुआओं दे नाल इजाज़त दिओ। फी मान अल्लाह रब रख।